एक दूसरे को काटकर सब ज़ॉम्बीज़ बन जाएंगे ना। क्या ज़ॉम्बी ज़ॉम्बी कर रहे हो? जाना कहाँ है ये बताओ। पर अगर ज़ॉम्बीज़ आ भी गए तो कारुबे बच जाएगा। एक पंच मार के उसे गिरा देगा। मैं बचूं तू जरूर बच जाएगा आरिसू। मैं? वो क्यों? पता नहीं क्यों लेकिन अंदर से ऐसा ही है। मुझे जवाब क्यों नहीं दे रहे हो?